हाय गाइस, दिस इज टीके बैक विद अनदर वीडियो। सो जिन लोगों ने मेरा बेंगलोर का पार्ट 1 नहीं देखे तो आप लोग इधर लिंक आई बटन में जाके पार्ट 1 चेकआउट कर लेना। ये है पार्ट 2। वीडियो ज़्यादा बड़ी ना बने इसलिए मैं पार्ट 2 बना रहा हूँ। तो विजय अंकल मेरे साथ है। विजय अंकल हमें टूर गाइड कर रहे हैं आज और इनकी कैब में ही हम लोग जा रहे हैं। मैंने कोई दर्शन की बस नहीं लिया, बेंगलोर दर्शन की, इस कैब में ही जा रहे हैं। तो विजय अंकल अभी नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा? नेक्स्ट पॉइंट अभी विधानसभा जाएंगे। विधानसभा हमारा नेक्स्ट पॉइंट है, जो तीसरा पॉइंट है। तो चलो देखते हैं विधानसभा में हमें क्या क्या देखने मिलता है। ये मैसूर महाराजा ना, फर्स्ट महाराजा राजेंद्र उड़े। हाँ, ये नाम है ना, महाराजा चमराजेंद्र उड़ेयर बहादुर, एक्स बहादुर। ओके गाइस, विधानसभा में आप लोगों को बाद में बताऊंगा, पहले ये मेरे पीछे देख लो। ये ब्लू कलर का जो टावर है, ये किंगफिशर में जो विजय माल्या जो ओनर है उनका टावर है और टॉप पे उनका घर है। मैं आप लोगों को बताता हूँ क्लोजअप से। ओके, तो हम अभी जा रहे हैं बेंगलोर के म्यूज़ियम में जो मेरे पीछे है। देखते हैं म्यूज़ियम में हमें क्या क्या देखने को मिलता है। ऑल दो सब हिस्टोरिकल चीज़ें ही रहेगी। बस देखना ये है कि शूट कितने में मिलता है, बिकॉज बहुत से चीज़ों पे कैमरा प्रोहिबिटेड रहता है, फ़ोटो एंड वीडियोस। तो देखते हैं आगे क्या क्या मिलता है हमें देखने। वन मोर थिंग गाइज, आप अगर बेंगलोर आते हो तो मैं आप लोगों को प्रीफर करूँगा कि आप लोग मोस्टली इंग्लिश बात करना किसी से भी, अगर आप लोगों को कुछ भी कांटेक्ट करना है। बिकॉज यहाँ के लोगों को मैंने देखा हो हिंदी ठीक से नहीं आती है। सभी लोग सब ऐसे नहीं है, बट कोई कोई है जिन्हें हिंदी ठीक से नहीं आती। तो बेटर ये होगा कि आप उनसे इंग्लिश में बात करो या तो फिर यहाँ की लैंग्वेज में बात कर लो। कम ऐसे म्यूज़ियम होते हैं जहाँ पे कैमरा अलाउड करता है, तो यहाँ पे अलाउड है लकीली। तो पूरा शूट करके मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो अभी हम मिलेंगे डायरेक्ट सिनेमेटिक शॉट के बाद में। ओके, Why do I feel like I linger between the words to say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all, lose it all, lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. Now we won't go back home today, until the very last hour. We still got few more days to slay. पूरा सिनेमैटिक शॉट, ये सारे वेपन्स है, वो हैंडमेड ब्रिक्स थे जो मिडल में, और उसी के साथ साथ हैंडमेड स्कल्पचर्स बहुत सारे हैं यहाँ पे, और कुछ इमेजेस है पुरानी। ज़्यादा बड़ा म्यूज़ियम नहीं है बट ठीक ठाक है हिस्टोरिकल स्टफ्स के हिसाब से। सो गाइस, ये पूरा हैंडमेड स्कल्पचर्स है। ये मूर्ति है हैंडमेड, मोस्टली पुराने टाइम में सब हैंडमेड ही होता है। गाइस, DSLR की बैटरी पूरी ड्रेन आउट हो गई है, तो मैं इसके बाद पूरा मोबाइल से शूट करूँगा। तो गाइस अभी मैं शूट कर रहा हूँ मेरे मोबाइल से, क्योंकि DSLR की बैटरी पूरी ड्रेन हो चुकी है।
एंड मैं नहीं चाहता कि मैं कुछ भी छोड़ूँ, तो आप लोगों को मैं आर्ट गैलरी भी बता देता हूँ। It's gonna get so much louder. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. Lose it all. Feel it in your arms. Feel it in your legs. Feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go. Just let your body go. Just let your body go and move to the rhythm. होप आप लोग को म्यूज़ियम अच्छा लगा होगा। इतना ही है म्यूज़ियम में, और कुछ मेन वाइल बैटरी चार्ज हो गई है, मीन्स इतनी नहीं हुई, 10 to 15 मिनट्स में कितनी होगी उतनी हुई है। तो मैं सोचा कि विधानसभा कवर हो जाए उतना ही काफ़ी है, उसके बाद मैं फिर मोबाइल से भी शूट कर लूँगा। एंड अनफॉर्चुनेटली मैं गिम्बल मेरा होटल में भूल गया। सब मैंने गियर्स लेके आया लेकिन गिम्बल लाना भूल गया, तो मुझे ज़रा भी ध्यान ही नहीं रहा कि कभी DSLR की बैटरी अगर उतरेगी तो मोबाइल में मैं गिम्बल लगा के शूट कर लूँगा। चलो देखते, हैंड भी मेरा काफ़ी स्टेबल है, देखते। यही था म्यूज़ियम में पूरा। होप आप लोगों को म्यूज़ियम अच्छा लगा होगा। अभी हम जा रहे हैं विधानसभा देखेंगे बेंगलोर सिटी का, और उसी के साथ साथ मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ऐसा व्लॉग करते हुए सेटअप के साथ देखते हैं, तो जिन्हें नहीं पता है वो लोग एक ऑकवर्ड सा लुक दे रहे हैं। लोग तो ये सब रोज़ देखते ही रहते हैं, तो ये सब छोड़ो, अभी विधानसभा हम जाएंगे। विधानसभा में बताता हूँ, तो रुकना पड़ेगा गाड़ी आपको। ये है मेरे पीछे विधानसभा, काफ़ी ह्यूज है, मीन्स लग रहा है कि कुछ गवर्नमेंट का सेक्शन है इसमें, मतलब खूबसूरत लग रहा है। और कुछ कोलकाता के विक्टोरिया जैसा है। जिन लोगों ने मेरा विक्टोरिया मेमोरियल का वीडियो नहीं देखे, लिंक इधर आई बटन में, आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हैं। मैं आप लोग को इसका एक क्लोजअप लुक देता हूँ। ये विधानसभा के ठीक लेफ़्ट साइड पे, अगर आप लोग फ्रंट से देखोगे तो आप लोग को लेफ़्ट पे दिखेगा, तो लेफ़्ट साइड पे मिनी विधानसभा है, ये वाला, इसको मिनी विधानसभा बोलते हैं। इसका भी मैं आप लोगों को क्लोजअप लुक देता हूँ, देखो। ये मिनी विधानसभा है, ये जो आप लोग देख सकते हैं, और उसी के ठीक राइट साइड पे जो है मेन बेंगलोर का जो मेन विधानसभा है वो है। काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, काफ़ी खूबसूरत है। दोनों विधानसभा के सामने ये हाई कोर्ट है, जो रेड आप लोगों को दिख रहा होगा, ये हाई कोर्ट है, यहाँ बेंगलोर का हाई कोर्ट है। तो ये रेड देख के मुझे कोलकाता की याद आ रही है, क्योंकि कोलकाता में भी जितने भी गवर्नमेंट के जो भी बिल्डिंग्स है सब रेड है, तो जिससे इंसान रिकॉग्नाइज़ कर पाता है कि हाँ ये गवर्नमेंट का बिल्डिंग है। ऑलमोस्ट पूरा ही रेड रहता है कोलकाता में, तो यहाँ पे भी ये रेड है, हाई कोर्ट है जो बेंगलोर का। यही था विधानसभा, हाई कोर्ट, मिनी विधानसभा। तो होप आप लोगों को अच्छा लगा होगा, यहाँ का सिनेमैटिक शॉट भी। अभी देखते हैं हमारा नेक्स्ट। विजय अंकल, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? हाँ, बेंगलोर पैलेस नेक्स्ट पॉइंट है, तो वो मैं आप लोगों को पार्ट 3 में बताऊंगा। तो अभी के लिए हमारा म्यूज़ियम और एक विधानसभा को ही रखते हैं। तो होप गाइस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा तो सब्सक्राइब करना, जो नोटिफिकेशन बेल रिंग दबाना, तो जिससे आपको मेरे आने वाले फ्यूचर वीडियोज़ की अपडेट मिलती जाएगी। सो गाइस ये था हमारे आज के वीडियो में, मिलते हैं पार्ट 3 में। गुड बाय, टेक केयर। बाकी के तीनों पार्ट या जो दोनों पार्ट है वो आप लोग डिस्क्रिप्शन में आई बटन में दिया हो मैंने, आप लोग जाके चेकआउट कर लेना। ओके, गुड बाय, टेक केयर।